imparting of life-saving information. Before we officially begin the session and I hand it over to Dr. Mehreen, I'd like to talk a bit about why at Shaukat Khanam, this is our biggest breast cancer awareness campaign. You know, when you take a look at things from a global perspective, we take a look at the world map and we talk about Asia and Pakistan in particular, you'd be surprised to know that Pakistan has the highest incidences of breast cancer cases. Now, this is very unfortunate. What's even more unfortunate is that when you look at Shaukat Khanam hospitals across Lahore and Peshawar, you know what the most common cancer cases seen are? Yet again, it's breast cancer. So it's a very unfortunate situation and it does not give me any pleasure to state these statistics about my own country, about my own women, you know, suffering from this fatal disease. This is why at Shaukat Khanam, we initiate this breast cancer awareness campaign across nationwide and internationally. And what we aim to do with this is that, you know, women like you, men, young girls, young males, they all know how to do a breast self-examination, what to look out for, the signs, the symptoms, any bodily changes, and the importance of conducting a breast self-examination every month. What you're going to learn in today's session, I really hope that, you know, you spread the message further across so that everyone in your social circle can benefit from it further. With this, I will now be handing over the session to our cancer awareness specialist, Dr. Mehreen Khalid, who will further be elaborating on breast cancer awareness. Thank you so much, everyone. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Thank you so much, Alina. My name is Dr. Mehreen Khalid, and I have been associated with Shaukat Khanam Cancer Memorial Hospital, specifically on the subject of breast cancer. Today, I'll be taking the session from here on, but before I officially begin, I would like to share my screen so all of you can see and have a better understanding of what I'm going to talk about today. Well, we are going to talk about Shaukat Khanam Breast Cancer Awareness. This is a campaign, this is a movement that is run by Shaukat Khanam every year throughout October, raising awareness in the masses about the symptoms and signs of breast cancer, the treatment of breast cancer, and also to reduce the stigma that is associated with breast cancer. Before I get into the details of it, I would like to thank our collaborating partners who are Allied Banks, Sahulatkar, Jeffergies, Canalib, Jazz, Shuttergun, and Chite for the collaboration with us, because of which we have been able to run this campaign at a whole national and international level. But one question is still the same, like, why are we only talking about breast cancer here? Why not any other cancer? Why not any other social problem, medical problem that we're facing right now? The answer is on your screens. Breast cancer is the most common cancer among the women in the world. The females mein jahan prevalence ki hum baat kar rahe hain, ye bahut zyada prevalent hai, sabse zyada most common hai, wahin pe it doesn't mean ki ye males mein nahi hota. It has also been reported in males. Though the jo males ki isme percentage hai, wo bahut kam hai as compared to females, but still males should be conscious about it as well. Agar hum dekhte hain ki agar globally males 0.5 to 1% present karte hain hamare paas breast cancer ke saath, to jo females hoti hain, 1 in every 8 women is diagnosed with breast cancer. This is how common it is among the females. So isliye ye situation itni grave hai, itni tragic hai already, that we are here talking about it, addressing it, ताकि सब लोगों को बेसिक नॉलेज हो अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डिजीज, बिकॉज दैट इज ओनली हाउ वी कैन सेव आवर वुमेन. द मोस्ट अब लाइक ये जो हम लोगों ने अभी तक स्टैटिस्टिक्स डिस्कस किए, दे आर मोस्टली एट अ ग्लोबल लेवल. वेल कमिंग टुवर्ड्स अ मोर लोकल लेवल, हम शौकत खानम भी क्या ऑब्जर्व करते हैं कि हमारे पास जितने भी कैंसर पेशेंट सपोर्ट कर रहे हैं, उनके में से 22% सिर्फ ब्रेस्ट कैंसर के होते हैं, मेकिंग इट अ ह्यूज लोड एट शौकत खानम एंड मेकिंग इट द मोस्ट कॉमन कैंसर प्रेजेंटेड टू अस. The tragedy starts when most of these 22% patients lose their lives to a cancer that is still curable. At one end, we are saying that this cancer is curable, hai, and at the other, we are telling you that we lose so many patients to it every year. So, isn't these two statements contradicting each other? Isn't this tragic already? So isliye that is why we are here raising awareness, because the most of these patients who report to us for breast cancer are already very late stages of their cancer. They report to us very late that we cannot do much about their cancer, we cannot do much about their disease, we cannot do much about their life. So the best protection when it comes to breast cancer is your early detection, and you can do so by the appropriate knowledge.
सो सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर जो हमारे पास होता है ल्यूकीमिया ब्लड कैंसर 6% एंड लिप एंड ओरोफेरिंगियल कैंसर वो भी 6% पेशेंट्स प्रेजेंट करते हैं. तो आप खुद ही अंदाजा लगा ले कि ब्रेस्ट कैंसर और जो सेकंड मोस्ट कॉमन कैंसर है उसमें कितनी ह्यूज विंडो है, देयर इज सच अ ह्यूज गैप. तो हम लोग बहुत ज्यादा लोगों को सेव कर सकते हैं ओनली बाय रेजिंग अवेयरनेस बिटवीन देम. अब जैसे मैंने बताया हमारे पास जितने भी मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जो प्रेजेंट करते हैं वो बहुत लेट स्टेजेस में करते हैं, बाय दैट आई मीन स्टेज 3 और 4. तो उस पे सर्वाइवल चांसेस ऑलरेडी रिड्यूस होकर 52-16% तक रह जाते हैं. बट व्हाट वी एम आउट ऑफ दिस कैंपेन इज फॉर यू टू बी एबल टू डिटेक्ट योर कैंसर एट स्टेज 0 और 1 एज अर्ली एज दैट. एंड यू कैन डू सो बाय एप्रोप्रिएट नॉलेज, बाय बेसिक नॉलेज अबाउट ब्रेस्ट कैंसर. And that is when your survival chances are 100-90%. That is when we can guarantee that you revert back to your normal life, your normal family life, your normal work life. So stage 3 or 4, with basically you must all be wondering what are the stages. So I'll give you a brief knowledge on that. Stages, asal mein, jab hum cancer ko medically describe karte hain, uske spread ko, to we describe it through the stages. जैसे जैसे स्टेज आपकी बढ़ती जाती है मतलब आपके कैंसर का स्प्रेड बढ़ता जाता है. फॉर जस्ट एन इंस्टेंस स्टेज 0 में जो कैंसर इज ओनली अ फ्यू सेंटीमीटर्स ऑफ साइज, व्हाइल स्टेज 1 में योर कैंसर इज लार्जर इन साइज बट स्टिल विद इन योर ब्रेस्ट टिश्यू. स्टेज 2 में योर कैंसर इज स्प्रेड टू योर अंडरआर्म एंड सराउंडिंग एरिया, व्हाइल स्टेज 3 और 4 में योर कैंसर इज स्प्रेड टू अदर पार्ट्स ऑफ योर बॉडी. तो एज योर कैंसर कीप्स ऑन स्प्रेडिंग द चांसेस ऑफ योर सर्वाइवल कीप्स ऑन डिक्रीजिंग. सो द पेशेंट्स हु प्रेजेंट टू अस at stage 3 or 4, the cancer has already spread to their major organs of body like their lungs, liver, brain, and that is when we cannot do extensive surgeries, eliminate cancer out of your body. The maximum we can do at this very point is just give you medicines and alleviate your symptoms. जो कि आपका quality of life damage हो रहा है, अगर आपको pain हो रहा है या कोई और complaints हो रही है cancer की वजह से, तो हम सिर्फ उनको बेहतर बना सकते हैं. We can only improve your quality of life for a bit, लेकिन हम cancer को remove करने के लिए इतनी extensive surgeries इस point पे आके perform नहीं कर पाते. So इसीलिए जहाँ पे ये आपके लिए saddening है, वहाँ पे हमारे लिए उससे ज़्यादा tragic है for us to not being able to help our patients at our best. So that is why we request you to have this knowledge and be mindful, be thoughtful about your signs and symptoms so that you can report to us at stage 0 or 1. Ab jahan hum ye dekhte hain ki mortality Pakistan mein incidence zyada hai, globally incidence zyada hai, lekin there are so many countries who have educated their masses about the disease, to un countries ke andar jo mortality associated with breast cancer ke sath wo bahut had tak reduce ho gayi hai, like but in Pakistan, तो पाकिस्तान साउथ एशियन उन कंट्रीज में आता है जिनके अंदर मोर्टैलिटी अभी भी ब्रेस्ट कैंसर को लेके बहुत ज्यादा है. तो आप यहाँ पे अपने ग्लोबल मैप में देख सकते हैं, इसमें उन्होंने कंट्रीज जिनके अंदर मोर्टैलिटी ज्यादा है उनको हाईलाइट किया डार्क शेड्स में. पाकिस्तान साउथ एशियन कंट्रीज के अंदर ये आप यहाँ पे बिल्कुल प्रोमिनेंटली इसको देख सकते हैं. अब पाकिस्तान में मोर्टैलिटी में आपको बता रही हूँ कि बहुत ज्यादा देयर आर मल्टीपल फैक्टर्स दैट आर एडिंग टू इट. एक तो मैंने आपको बताया लैक ऑफ नॉलेज, पीपल डोंट नो अबाउट द डिजीज. सेकेंडली देयर आर शाई टॉकिंग अबाउट इट, उसके बारे में बात ही करना पसंद नहीं करते हैं, उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना या सुनना तो दूर की बात है. थर्डली इवन इफ दे नो द साइन एंड सिम्टम्स एंड दे नो समथिंग एबनॉर्मल इज हैपनिंग इन देयर ब्रेस्ट, दे स्टिल डोंट नो द राइट डॉक्टर हुम दे शुड रिपोर्ट टू. यूजुअली औरतें जो होती हैं वो गायनोकोलॉजिस्ट के पास चली जाती हैं फॉर देयर प्रॉब्लम्स. तो दैट इज अ वेरी रॉन्ग अप्रोच, यू मस्ट गो टू अ जनरल सर्जन. आप जनरल सर्जन के पास जाओगे, ब्रेस्ट सर्जन के पास जा सकते हो स्पेसिफिकली, मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट के पास जाए आप, लेकिन गायनोकोलॉजिस्ट की डोमेन से ये चीजें बाहर है. थर्डली आपको राइट डॉक्टर पता होना चाहिए मोस्ट इंपॉर्टेंटली. फिर फोर्थ में कुछ लोग जो होते हैं उनका डायग्नोसिस हो भी जाए तो दे डोंट रिपोर्ट फॉर ट्रीटमेंट. उनको लगता है पता नहीं बहुत एक्सटेंसिव ट्रीटमेंट होगा, बहुत पेनफुल होगा, इतनी लंबी सर्जरी हो जाएगी और प्रॉब्ली दे विल हैव टू लूज देयर ब्रेस्ट फॉर दैट से. तो इस तरह की जरूरी नहीं होती. द सूनर यू रिपोर्ट टू अस द माइनर योर ट्रीटमेंट इज गोइंग टू बी. जितनी जल्दी आप हमारे पास आ जाओगे उतना माइनर आपकी सर्जरी होगी, उतना माइनर आपका ट्रीटमेंट होगा. सो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि मोर्टैलिटी को इंक्रीज करते हैं पाकिस्तान के अंदर. बट वी हैव टू, जहाँ पे हम अवेयरनेस जरूरी है वहाँ पे इन फैक्टर्स को रिड्यूस करना बाकियों को भी जरूरी है, और हम सबको रिस्पॉन्सिबिलिटी इक्वली लेने की जरूरत है यहाँ पे आके. अब बाय नोइंग ऑल ऑफ दिस पीपल यूजुअली आस्क मी व्हाट शुड दे डू नाउ. अब वो क्या करेंगे, उनको ब्रेस्ट कैंसर हो ही ना, हाउ कैन दे बी सेव्ड.
सो देर इज नो एग्जैक्ट कॉज ऑफ ब्रेस्ट कैंसर टू योर डिसअपॉइंटमेंट. जितनी भी रिसर्च हुई आज की तारीख तक इस बात पे ब्रेस्ट कैंसर को लेके, तो कोई एक ऐसी एग्जैक्ट चीज नहीं है जिसको स्ट्रांगली एसोसिएट किया जा सके ब्रेस्ट कैंसर से कि इसकी वजह से ब्रेस्ट कैंसर हो सकता है या हो रहा है. जैसे हम कहते हैं लंग कैंसर हो रहा है टोबैको स्मोकिंग की वजह से, तो इस तरह ब्रेस्ट कैंसर के केस में देर इज नथिंग सर्टेन. द मैक्सिमम यू कैन डू इज हैव अ सेफ्टी प्लान आप रखें. ये कुछ ऐसे रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो आपके रिस्क को ज्यादा कर रहे होते हैं ब्रेस्ट कैंसर के, आप उनको थोड़ा कीप देम इन चेक और बैलेंस रखें तो आप थोड़ा सेफर साइड पे रह सकते हैं. आपके लिए सेफ्टी प्लानिंग जनरल अगर हम डिजाइन करें तो वी हैव फर्दर लाइक आपने सबसे फर्स्टली एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली यू हैव टू बी अवेयर ऑफ योर नॉर्मल, बी अवेयर ऑफ योर बॉडी. You must all be wondering कि मैं क्या कह रही हूँ या be aware का क्या मतलब है. मतलब everyone knows their body, right? लेकिन नहीं, you must be aware of your body and how can you do that? अगर देखिए सबकी, हम लोग Asians हैं, we have different bodies, everyone has a different body. तो अब even एक person की body में भी आपकी skin tone is different at a different parts of your body. आपकी skin tone different है, कहीं से body पे कैसी है, कहीं से कैसी है. उसके अलावा आपका आपकी body का texture कहीं पे कैसा है, कहीं पे rash भी हो सकते हैं. इफ इट इज नॉर्मल, लाइक इफ इट हैज बीन देयर लाइक सिंस द स्टार्ट, तो इट इज योर नॉर्मल. बात सिर्फ इतनी है, आपको अपना नॉर्मल पता होना चाहिए सो दैट इफ देयर इज समथिंग नॉर्मल टुमारो यू कैन पिक इट क्विकली. इफ यू नो योर नॉर्मल, यू विल बी एबल टू पिक योर नॉर्मल. सेकेंडली, आप अपना रिस्क रिड्यूस कर सकते हो बाय मॉडिफाइंग योर लाइफस्टाइल, जिसके अंदर एक्टिविटी ऐड करो लाइफ में, डाइट को बेहतर बनाओ, स्मोकिंग अल्कोहल वगैरह से दूर रहो एंड सो ऑन. Thirdly and most importantly, early detection. I cannot emphasize on this enough how early detection is important in case of breast cancer. सबसे ज़्यादा अहम और ज़रूरी चीज़ आपकी breast cancer के बारे में early detection ही है. You can do so by breast self-examining yourself for the people who are above 20, while the women and people who are above 40 can do a screening mammography once a year. Lastly, immediate treatment. Like already said कि कुछ लोगों को treat डायग्नोसिस हो भी जाता है तो वो ट्रीटमेंट के लिए रिपोर्ट नहीं करते. दे स्टे एट होम, आइदर दे आर स्केयर्ड ऑफ द ट्रीटमेंट और दे आर स्केयर्ड ऑफ द सोसाइटी कि प्रॉब्ली पीपल लोग क्या कहेंगे, प्रॉब्ली उनसे मिलना जुलना ना छोड़ दें लोग, क्योंकि लोगों में कॉन्सेप्ट है कि जी ब्रेस्ट कैंसर उसको ऐसे मिलो ना मिलो वरना आपको भी हो जाएगा. तो इस तरह की कुछ अजीब सी मिसकंसेप्शन है जिसकी वजह से लोग एक दूसरे से मिलना जुलना छोड़ देते हैं, लोगों को आइसोलेट कर देते हैं. तो कंसिडरिंग ऑल दिस प्रेशर, लोग ट्रीटमेंट के लिए रिपोर्ट करते ही नहीं है. तो इन दैट केस में आप सब लोगों को रिक्वेस्ट करूंगी, इफ यू हैव समवन अराउंड यू हु हैज बीन डायग्नोस्ड विद ब्रेस्ट कैंसर, काइंडली डू चेक अप ऑन देम एंड आस्क देम टू रिपोर्ट फॉर इमीडिएट ट्रीटमेंट, बिकॉज इन दैट केस हम आपको हेल्प करने के काबिल होंगे एंड यू विल बी एबल टू रिकवर सो. रिस्क फैक्टर्स मैंने आपको बताया कुछ ऐसे फैक्टर्स जो आपके रिस्क को इंक्रीज कर देते हैं. अब पॉइंट सबसे पहले जरूरी बात यह है कि कौन कौन रिस्क पे. सो ऑल ऑफ अस आर एट रिस्क. जैसे मैंने बताया कि फीमेल जेंडर ज्यादा रिस्क है एज कम्पेयर टू मेल्स, वहीं पे नो मैटर आप किस रिलीजन से ताल्लुक रखते हो, आप अपर क्लास से हो, मिडिल क्लास से हो और दुनिया में किसी भी रीजन से ताल्लुक रखते हो, यू आर ऑल एट रिस्क. सो एवरीवन शुड बी केयरफुल अबाउट देम एंड देयर आर टू काइंड ऑफ रिस्क फैक्टर्स, मॉडिफाइबल एंड नॉन मॉडिफाइबल. मॉडिफाइबल वो है जिनके बारे में यू कैन क्रिएट सम डिफरेंस, वेल नॉन मॉडिफाइबल के बारे में यू कैन नॉट मेक अ चेंज. जैसे कि फीमेल जेंडर डेफिनेटली एट अ ग्रेटर रिस्क बाय देन By now we know that growing age, as you keep growing, your risk level keeps on increasing. Like if you're in your 30s, your risk is 0.44%, and if you age up to your 60s, so your risk has increased up to 3.56%. वहीं पे आपकी family history is equally important. If you have a family history of breast cancer and multiple people of breast cancer around you, there is a high chance you might get breast cancer as well. Early onset and late menopause of periods that. I mean, if you your periods are starting before the age of 12 and they're closing after the age of 50, so eventually ho kya raha hai iske andar aapki dono extremes badh rahi hai. Usse ye hoga ki aapka jo hormone exposure hai, aapki body ko jo hormones mil rahe hain wo longer period of times ke liye mil rahe hain. So isme aapka jo risk hota hai wo increase kar jata hai. If you don't have children or your first child is after the age of 30, to bhi aapka risk badh jayega. और सर्टन जेनेटिक म्यूटेशन होती है जो कि कैंसर के साथ एसोसिएटेड होते हैं. ब्रेस्ट कैंसर के केस में BRCA1 and 2 जेनेटिक म्यूटेशन है. आप इसकी स्क्रीनिंग करवा सकते हो अपने इफ समवन थिंक्स ही माइट हैव दैट. और
स्क्रीनिंग पहले पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं थी, बट नाउ वी हैव दिस फैसिलिटी अवेलेबल एट चौकत खान कैंसर मेमोरियल हॉस्पिटल. बट दिस स्क्रीनिंग इज ओनली फॉर द पीपल हु हैव अ स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री ऑफ ब्रेस्ट कैंसर, यानी कि अगर आपकी फर्स्ट डिग्री रिलेटिव में आपकी वालिदा को, आपकी बहन को, बेटी को, माँ को, यानी आपके नानी दादी में से किसी को फर्स्ट डिग्री रिलेटिव में ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है मल्टीपल लोगों को, तो दैट इज व्हाई यू नीड टू गेट दिस स्क्रीनिंग डन टू बी ऑन द सेफर साइड. मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर में सबसे पहली और जरूरी चीज आपकी डाइट है. आई कैन नॉट एम्फसाइज हाउ इम्पॉर्टेंट योर डाइट इज. आपने एक बैलेंस डाइट मेंटेन करनी है, दैट शुड बी फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स, बिकॉज इन दैट वेरी केस आपकी जो बॉडी होगी वो ऑप्टिमम हेल्थ लेवल पे होगी एंड कैन फाइट ऑफ एनी सॉर्ट ऑफ कैंसर चेंजेस. आप वेजिटेबल्स का इस्तेमाल करें, फ्रूट्स यूज करें, होल ग्रेन्स, नट्स, ग्रीन टी एंड फिश को अपनी डाइट में लाजमी इंक्लूड करें. एक्टिव लाइफस्टाइल इज इक्वली इंपॉर्टेंट. जिसके अंदर आपने एक्सरसाइज करनी है डेली. अगर आप डेली एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो एटलीस्ट 30 मिनट्स के लिए ब्रिस्क वॉक करें. एंड इफ यू कैन नॉट इवन डू अ ब्रिस्क वॉक फॉर 30 मिनट्स डेली, यू आर सपोज्ड टू डू एटलीस्ट 4 टाइम्स अ वीक. तो वेट अपना आपने मेंटेन करना है एक ऑप्टिमम बीएमआई के अंदर. ओबेसिटी जहां पे आपके फर्दर हेल्थ इश्यूज के रिस्क को इंक्रीज करती है, वहीं पे आपके ब्रेस्ट कैंसर के रिस्क को भी बहुत हद तक इंक्रीज कर देती है. ब्रेस्ट फीडिंग का प्रोटेक्टिव इफेक्ट है, दोस फीमेल्स हु ब्रेस्ट फीड देयर बेबीज आर एट अ लेसर रिस्क ऑफ ब्रेस्ट कैंसर एज कंपेयर टू द फीमेल्स हु डोंट. स्मोकिंग एंड अल्कोहल कंजम्पशन, इससे आपने बिल्कुल दूर रहना है. योर मल्टीपल डिफरेंट अदर हेल्थ इश्यूज और मल्टीपल अदर कैंसर के साथ साथ आपके ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क भी इंक्रीज कर देती है दोनों चीजें. हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी जो खवातीन इस्तेमाल कर रही है अपने मेनोपॉज के बाद, उनको ज्यादा कॉन्शियस रहने की जरूरत है क्योंकि उनको हार्मोन एक्सपोजर ज्यादा हो रहा है, तो उनका ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क भी डेफिनेटली ज्यादा हो रहा है. बाय ओनली अबाइड बाइंग बाय ऑल दीज रिस्क फैक्टर्स आपका जो रिस्क है वो रिड्यूस होता है फिर भी 30%. मतलब तब भी आपकी कोई 100% सेफ्टी, 100% सर्वाइवल गारंटी. Your 100% survival is guaranteed only by early detection. आप जितनी जल्दी डिटेक्ट कर लोगे, जितनी जल्दी हमारे पास आ जाओगे, उतना ही आपका सर्वाइवल का चांस ज्यादा होगा. सो उसके लिए जरूरी आपको साइन और सिम्टम्स बताऊं कि क्या क्या निशानियां या अलामत हो सकती हैं ब्रेस्ट कैंसर की और आपने क्या क्या चीजों के लिए देखना है, what you have to look out for in your body. तो उसके लिए मैंने आपको सबसे पहले जरूरी चीज बताई थी कि आपको अपना नॉर्मल पता होना चाहिए. बी माइंडफुल ऑफ योर नॉर्मल, बी थॉटफुल ऑफ एनी चेंजेस इन योर ब्रेस्ट एंड आर्मपिट एरिया. जब हम ब्रेस्ट कैंसर की बात करते हैं तो जितना जरूरी ब्रेस्ट एरिया देखना है उतना ही आपका आर्मपिट एरिया भी है, क्योंकि जितनी भी निशानियां या ये अलामतें जाहिर होती हैं ब्रेस्ट कैंसर के केस में वो आपके आर्मपिट एरिया में भी हो सकती हैं. वी हैव सो मेनी पेशेंट्स हु present to us with the symptoms in their armpit area. The sabse most important, most common symptom hai wo aapka lump hai, yani aapke breast mein ya armpit area, bagal ke area mein kisi guilty ka paida ho jana. Yani ye ab guilty kya hoti hai, ek hard knot ki tarah ki aapko feel hogi. Iski jo thickening hogi, jo consistency hogi, different hogi baki breast tissue ke nisbat. ये आपके ब्रेस्ट में कहीं भी हो सकती है, आर्मपिट में भी हो सकती है, इसके साइज कुछ भी हो सकता है, कुड बी स्मॉल, कुड बी लार्ज, कुड बी पेनफुल एंड कुड बी पेनलेस. एक लोकलाइज स्वेलिंग की तरह की होगी आपको जो इसका जो जब आप फील करोगे तो आपको फील होगी. और अब जरूरी नहीं है कि सारे जो लम्स हैं आपको ब्रेस्ट में फील हो, अगर फील हो रहा है कुछ तो कैंसर ही हो, बट यू डेफिनेटली हैव टू गेट इट चेक टू बी कंफर्म कि ये कैंसर है या नॉन कैंसरस है. देयर आर नॉन कैंसरस lumps as well, but you cannot tell that upon examination. आपको इसके लिए जरूरी है कि आप अपनी इन्वेस्टिगेशन करवाएं, फर्दर बायोप्सी हो सकती है, मेमोग्राफी हो सकती है, अल्ट्रासाउंड हो सकता है. उसके लिए आपका जो कंसल्टेंट होगा वो आपको अकॉर्डिंगली जो है ना गाइड करेगा कि आपको क्या करवाना चाहिए, बट यू हैव टू गेट इट इन्वेस्टिगेटेड. यू डोंट हैव टू सिट एट होम कंसीडरिंग यू आर सेल्फ के नहीं है तो कैंसरस नहीं है तो यू आर सेफ. ऐसा कुछ नहीं करना आपने. इन केस ऑफ एनी सॉर्ट ऑफ लंप यू हैव टू रिपोर्ट टू अ डॉक्टर इमीडिएटली. उसके अलावा जो दूसरे साइन और सिम्टम्स हो सकते हैं उसके अंदर स्किन डिम्पलिंग यानी स्किन में गढ़े का पड़ जाना या स्किन कलर और टेक्सचर का किसी तरह से बदल जाना, जैसे स्किन पे कहीं कलर डार्क हो गया, लाइट हो गया, डिसकलरेशन हो गई है, ये टेक्सचर अगर बदल रहा है. जैसे आप स्पेसिफिकली देखोगे माल्टे के छिलके की स्किन होती है, उसके अंदर पेट्स होते हैं छोटे छोटे और एक रफ सा टेक्सचर होता है, अगर उस तरह की ब्रेस्ट की स्किन होगी या किसी किस्म का कोई रैश अपीयर हो गया तो भी आपने माइंडफुल रहना है, फॉरन से उसे रिपोर्ट करना है. जहाँ पे ब्रेस्ट में आपने ये चेंजेस ऑब्जर्व करनी है वहीं पे आपने अपने निप्पल को भी क्लोज चेक में रखना है. आप देखोगे कि निप्पल की डायरेक्शन तो नहीं चेंज हो रही, उसमें किसी किस्म की स्किन चेंजेस तो नहीं आ रही, या फिर उसमें से कोई डिस्चार्ज तो नहीं हो रहा है, कुड बी अ ब्लडेड डिस्चार्ज एज वेल. तो इन एनी सॉर्ट ऑफ दीज चेंज, इन केस ऑफ एनी ऑफ दीज चेंजेस यू हैव टू रिपोर्ट टू अ डॉक्टर इमीडिएटली एंड यू कैन पिक दीज चेंजेस ओनली इफ यू डू अ ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन.
ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन किस तरह करते हैं आई टेल यू इन डिटेल, लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये बताऊंगी कि आपने इसको महीने में एक दफा करना है, आपने महीने में बार बार भी नहीं करना, और ऐसे भी नहीं करना कि दो तीन महीने बाद जाके एक दफा करो. यू ओनली हैव टू डू इट वंस अ मंथ. एंड व्हाई एम आई सेइंग सो, बिकॉज अगर आप बहुत रिपीटेडली करोगे या बहुत देर बाद करोगे तो आप सेंसिटिविटी आपकी जो होती है ना टुवर्ड्स द चेंजेस वो कम या ज्यादा हो जाती है, फिर आप उसको इतना ईजिली पिक नहीं कर सकते. सो आइडियली यही टाइम यही रिकमेंड किया जाता है फ्रीक्वेंसी में कि आपने महीने में एक दफा करना है. तो वो खवातीन जिनका पीरियड रेगुलर है, साइकिल रेगुलर है, तो उनके लिए आसान सी बात है कि जब वो अपना नहाने जाएं, शॉवर लेने जाएं अपने पीरियड्स के एंड होने के बाद हर माह, तो वो अपना एग्जामिनेशन कर लिया करें उस दिन. तो इस तरह उन्हें हर माह याद रहेगा कि उन्होंने इस दिन एग्जामिनेशन करना है. जिन फीमेल्स को पीरियड्स नहीं आते, अभी उनका मेनोपॉज हो गया और उनका साइकिल रेगुलर नहीं है, तो वो तो फिर किसी भी दिन कर सकती है. ब्रेस्ट फीड कराने वाली खवातीन के लिए अब वो फीडिंग करवाएं या इवैक्यूएशन करें अपने ब्रेस्ट के, और उसके बाद वो अपना एग्जामिनेशन कर सकती है. ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन के बेसिकली तीन स्टेप है. पहले स्टेप के अंदर आपने अनड्रेस होना है, बाथरूम मिरर के सामने स्ट्रेट खड़े होने, एंड यू हैव टू लुक आउट फॉर एनी चेंजेस इन योर ब्रेस्ट. आपने क्लोजली इंस्पेक्ट करनी है सब खड़े होकर चेंजेस, देखनी है कि आपके ब्रेस्ट में कहीं उसकी आउटलाइन में, शेप में, साइज में किसी किस्म के कोई चेंजेस तो नहीं आ रहे. अगर आ रहे हैं तो यू हैव टू रिपोर्ट. सेकेंडली फिर आप देखोगे कि आपकी स्किन का कहीं से कलर चेंज हो रहा हो, अगर उसके ऊपर या स्किन में कहीं डिम्पलिंग या गढ़ा पड़ रहा हो या क्रीजिंग कोई सिल्वर सी रूनमा होने लग गई हो, तो भी आपने फौरन से अलार्म हो जाना है. या आप देखो कि आपकी ब्रेस्ट के ऊपर कोई ऐसी न्यू वेन पॉपअप होने लगी है जो पहले वहां पे नहीं थी, तो भी आपने उसको इग्नोर नहीं करना है. एंड ऑल्सो यू हैव टू लुक आउट फॉर एनी चेंज इन द डायरेक्शन ऑफ योर निपल, कि आपका निपल टिल्ट हो रहा हो या इनवर्ड ड्रॉ करने लग गया हो जिससे पहले था वैसा नहीं है, तो भी आपने फौरन से उस चीज को नोटिस करना है. फिर दोबारा यही चीजें आपने इंस्पेक्ट करनी है अपने सर के ऊपर से, अपने हाथ रेज करके, जैसे आप इमेज टू में देख सकते हैं इन्होंने किया हुआ है. आपने इस तरह अपने सर के पीछे अपने हाथ करने ऊपर, और दोबारा से सारे चेंजेस अपने आर्मपिट और ब्रेस्ट एरिया में ऑब्जर्व कर लेनी है. स्टेप टू, आई वुड सजेस्ट यू डू दैट इन शॉवर, क्योंकि इसमें आपने अपने हैंड की फिंगर टिप्स की मदद से अपने ब्रेस्ट को फील करना है. तो जहां पे ड्राई स्किन पे करना ये थोड़ा मुश्किल होता है, तो वेट स्किन यानी शॉवर में अगर आप करोगे, सोपी स्किन पे करोगे, तो दैट वुड बी इजी फॉर यू टू डू. इसमें आपने करना क्या, बेसिकली इफ यू हैव टू एग्जामिन योर लेफ्ट ब्रेस्ट फर्स्ट, तो आपने लेफ्ट आर्म को रेज कर रहे हैं अपने सर के ऊपर से जैसे उन्होंने किया हुआ, एंड विद द हेल्प ऑफ द राइट हैंड इन थ्री फिंगर पैड स्पेसिफिकली इनकी मदद से यू हैव टू एग्जामिन योर ब्रेस्ट. इसमें आपने अपने ब्रेस्ट को प्रेस करके के दबा के इन हाथों की मदद से फील करना है. एंड हाउ टू डू दैट, आप यानी बाहर वाली बाउंड्री से शुरू करोगे फ्रॉम द आउटर बाउंड्री ऑफ योर ब्रेस्ट, एंड मेकिंग स्मॉल सर्कल्स लाइक दिस यू विल बी यू विल मेक अ बिगर सर्कल. इस तरह एक लार्ज सर्कल ड्रॉ कर लोगे आउटर बाउंड्री पे, और फिर इनर बाउंड्री पे, फिर इनर साइड पे आ जाओगे. इस तरह लार्जर से स्मॉलर सर्कल्स ड्रॉ करते करते यू विल इवेंचुअली ग्रेजुअली कम टूवर्ड्स योर निपल. और आप जब निपल तक पहुंचोगे तो आप उसको एक दफा स्क्वीज करके चेक कर लोगे वहां से कोई डिस्चार्ज तो नहीं हो रहा. वंस यू हैव डन व्हाट यू आर डन एग्जामिनिंग योर ब्रेस्ट, तो आपने अपना लेफ्ट अंडर आर्म एरिया भी चेक कर लेना है. दैट इज हाउ यू एग्जामिन योर लेफ्ट साइड. आप इसी तरह अपनी राइट साइड भी एग्जामिन कर लोगे, और इवेंचुअली ये थर्ड स्टेप में आपने ये दोनों ये वाला स्टेप स्टेप टू रिपीट करना है. सिर्फ फर्क इतना है कि आपने लेट के ये स्टेप करना है और उसमें हाथ अपना सर के नीचे रखना है. So that is how you do all these three steps. You have to make sure you don't miss out any area on the breast. Because aapne formally, thoroughly apna sara breast examine karne, koi area miss nahi hona chahiye. And it hardly will take you 5 minutes. So that is the least you can do for yourself every month. Aap 5 minutes to apne liye mahine mein nikaal hi sakte ho. Ya nahi. So examination of the breast mein main ye three fingers ki baat emphasis maine isliye kiya, because these three fingers and the finger pads are the most sensitive area of your hand. आपके हाथ का जो सबसे सेंसिटिव एरिया होता है वही तीन फिंगर के फिंगर पैड्स होते हैं. इजीली किसी भी किस्म के चेंजेस को पिक कर सकेंगे, वुड बी इजियर फॉर यू. और जब आप एग्जामिन करोगे तो आपकी डायरेक्शन अप एंड डाउन भी हो सकती है, जैसे ये देखें आप, सर्कुलर भी हो सकती है, वेज भी हो सकती है. तो बट द ओनली थिंग यू हैव टू मेक श्योर इज कि आपकी जो जो भी डायरेक्शन है ना, यू ओनली हैव टू कवर द होल ऑफ द ब्रेस्ट. ऐसे नहीं होगा कि कोई एरिया मिस हो जाए, आप भूल जाए, करना पाए. तो यू ओनली हैव टू बी केयरफुल कि आप सारा ब्रेस्ट थॉरली एग्जामिन कर रहे हो. अब ये था 20 एंड अबव फीमेल्स के लिए, वाल जो फीमेल्स 40 एंड अबव है उनके लिए जरूरी है कि वो एक दफा मेमोग्राफी भी लास्टली करवाए साल में अपनी. अब मेमोग्राफी का नाम सुन के बहुत सारी खवातीन डर जाती है, उनको लगता है पता नहीं बहुत एक्सटेंसिव प्रोसीजर है, पेनफुल होगा, टीका लगेगा, पता नहीं क्या होगा.
तो ऐसी बात नहीं, इट्स ओनली द नेम दैट्स ट्रिकी, वरना ये सिंपल से एक्सरे टाइप टेस्ट होता है, आपके एक एक्सरे की तरह की मशीन होती है जो कि आपके ब्रेस्ट के डिफरेंट डायरेक्शंस में इमेजेस लेती है, एंड इफ देयर आर एनी कैंसरस चेंजेस हैपनिंग इनसाइड ऑफ योर ब्रेस्ट, अगर कोई बहुत माइनर भी चेंजेस हैं कैंसरस तो ये उनको भी पिक कर सकती है. सो दिस इज हाउ एडवांस्ड दिस टेक्निक इज. तो 40 के बाद चूंकि इंसिडेंस बहुत बढ़ जाता है, इसलिए जो एडवांस स्क्रीनिंग टेक्निक है वो भी एडवांस हो जाती है. तो हम सजेस्ट करते हैं कि आप एटलीस्ट साल में एक दफा जरूर करवाएं. If someone is unfortunately diagnosed with breast cancer, तो उसके treatment options होते हैं. We have multiple. अब आपके cancer की stage और आपकी health condition पर depend करते हुए आपका consultant आपके लिए treatment plan design करता है, जिसमें basic surgery हो सकती है, जिसमें cancer tissue को with the help of surgery remove किया जाता है. The minor your cancer is, the minor surgery is going to be. जितना छोटा cancer होगा उतनी छोटी surgery होगी. तो जरूरी नहीं है कि आपका सारा breast remove किया जाए या आपको कोई अपना बॉडी पार्ट यूज करना पड़े. अगर आप हमारे पास जल्दी आ जाते हैं, आपका कैंसर का साइज छोटा है, तो आपकी बहुत माइनर सर्जरी भी हो सकती है. वी कैन आल्सो सेव योर ब्रेस्ट. कीमोथेरेपी, जिसके अंदर कैंसर सेल्स को किल किया जाता है एंटी कैंसर मेडिकेशंस देके, रेडिएशन में हाई एनर्जी रेडिएशंस की मदद से आपके कैंसर सेल्स को किल किया जाता है और कंसोलिडेट किया जाता है आपके ट्रीटमेंट को, ताकि दोबारा कैंसर ना हो सके. हार्मोन थेरेपी इज अनदर ट्रीटमेंट ऑप्शन, जिसके अंदर आपको, क्योंकि कुछ ब्रेस्ट कैंसर ऐसे होते हैं जो हॉर्मोन्स को रिस्पॉन्ड करते हैं, तो उस केस में हम हार्मोन थेरेपी देते हैं. ये सब कैंसर पेशेंट्स के लिए नहीं होती, ये सिर्फ उन स्पेसिफिक पेशेंट्स के जो कि जिनके जो कैंसर हैं वो हार्मोन्स को रिस्पॉन्ड करते हैं. बाय आल्सो डिस्कसिंग द ट्रीटमेंट वी थिंक आई हैव ऑलमोस्ट कवर्ड ऑल द मेजर एस्पेक्ट्स ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. हमें सारी जितनी भी अहम अहम बातें थी ब्रेस्ट कैंसर को लेकर वो डिस्कस कर ली है इन डिटेल. बट बिफोर आई कंक्लूड दिस प्रेजेंटेशन, आई वुड लाइक टू एड्रेस अनदर कॉन्सेप्ट, कि जो हमारी सोसाइटी में कुछ ऐसी चीजें ब्रेस्ट कैंसर को लेके मिथ्स, जिनको कह लें मिसपरसेप्शंस कह लें, वो सर्कुलेट करती हैं, जिनको एड्रेस करना उतना ही जरूरी है. क्योंकि अगर हम मिस इन्फॉर्मेशन को नहीं क्लियर करेंगे तो जो राइट इन्फॉर्मेशन है हम उसको उस पर फोकस नहीं कर पाएंगे. अब सुनने में क्या है कि जी सेल फोन, माइक्रोवेव की रेडिएशन हो गई, कैफिन हो गई है, सोडा, डिओड्रेंट, रोल ऑन एंड ऑल ऑफ दीज थिंग्स, ये जो चीजें ये कंट्रीब्यूट करती हैं टुवर्ड्स ब्रेस्ट कैंसर. इंक्रीज ब्रेस्ट कैंसर का जो रिस्क है, इंसिडेंस है, वो इंक्रीज हो जाता है. बट इनफैक्ट इस चीज की एविडेंस नहीं है, रिसर्च में इस चीज की कोई एविडेंस नहीं है, ऐसा नहीं होता. ये चीजें आपकी सेहत के लिए खतरनाक जरूर है, बट दे आर इन नो वे कंट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स द इंसिडेंस ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. वहीं पे कलर ऑफ क्लोथ्स मैटर नहीं करते आपके, कि अगर आपने ब्लैक कलर के भी कपड़े पहने हैं. जैसे मेरी मेड मुझे बता रही थी कि ब्लैक कलर के कपड़े ना पहना करें, ब्रेस्ट कैंसर हो जाएगा. तो मैंने आस्क्ड हर कि इसका क्या रीजन है, क्या लॉजिक है, तो शी डिडंट नो इट हरसेल्फ. तो ये सुनी सुनाई बातें हैं, बस सोसाइटी में लोग पिक कर लेते हैं, सर्कुलेट करते रहते हैं, और इसकी वजह से जो सही इन्फॉर्मेशन होती है ना वो इग्नोर हो जाती है. तो कलर ऑफ क्लोथ्स का भी कोई फर्क नहीं पड़ता आपके ब्रेस्ट कैंसर के इंसिडेंस पे. वहीं पे कुछ मैंने आपको पहले भी बताया कि लोग इस खौफ से जिनको ब्रेस्ट कैंसर है उनको अपने से आइसोलेट कर देते हैं कि कहीं दूसरों का भी ना हो जाए. तो ये भी एक मिसपरसेप्शन है. ब्रेस्ट कैंसर कोई इन्फेक्शन या कंटेजियस डिजीज तो है नहीं कि आपको एक दूसरे से लग जाएगी. तो आप उनके साथ जिनको ब्रेस्ट कैंसर, यू कैन लिव विद देम, यू कैन ईट विद देम, यू कैन स्टे विद देम, दिस इज नॉट गोइंग टू अफेक्ट यू एट ऑल. ऑन दैट वेरी नोट, आई थैंक यू सो मच एवरीवन. यू हैव बीन अ वंडरफुल ऑडियंस. इफ यू हैव एनी क्वेरीज, एनी कंफ्यूजन्स अबाउट ब्रेस्ट कैंसर और द प्रेजेंटेशन दैट आई हैव जस्ट गिवन, यू कैन डीएम, यू कैन पोस्ट योर क्वेरीज इन द Q&A बॉक्स बिलो योर स्क्रीन्स. आई विल बी हैप्पी टू आंसर. उसके अलावा यू कैन ऑल्सो स्कैन दिस QR कोड गिव शोन ऑन योर स्क्रीन एंड ऑल्सो कॉपी पेस्ट दिस URL टू गेट मोर इन्फॉर्मेशन अबाउट ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस एंड स्टे कनेक्टेड विद अस फॉर लेटेस्ट अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेशन. Since I have transferred this information to you, अब आप लोगों तक ये information transfer हो गई, आप सबको पता चल गया इन चीज़ों का, तो अब आपके ऊपर भी उतनी ही responsibility है कि आपने अपने surrounding वाले लोगों को जो ये session attend नहीं कर पाए हैं, जिनको आपको पता है कि उनके पास ये basic information भी नहीं है, या आपके less privileged लोग जैसे आपके servants हो गए, maids हो गए, तो we also have to inform them about all of these basics. हमने उन लोगों को भी इन चीज़ों के बारे में बताना है, उन्हें भी अवेयरनेस क्रिएट करनी है, बिकॉज ये इतना ग्लोबल लेवल पे इशू है कि वी एज एन ऑर्गेनाइजेशन आर डूइंग अवर बेस्ट, बट हम लोग आप लोगों की कोऑपरेशन के बगैर इसको अपनी सोसाइटी से एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे. वी कैन नॉट रेज द अप्रोप्रिएट अवेयरनेस विदाउट योर कॉन्ट्रीब्यूशन. तो काइंडली डू पार्ट, डू प्ले योर पार्ट विद अस एंड रेज अवेयरनेस. थैंक यू सो मच. आई हैंड ओवर दिस सेशन टू अलीना फ्रॉम हियर. Thank you so much, Dr. Mehreen. That was quite insightful, and all the information you provided, especially about, you know, debunking the myths, that was very, informative. Because I think
मेरे भी काफी मिसकंसेप्शंस थे रिलेटेड टू ब्रेस्ट कैंसर दैट यू यू नो प्रीटी मच क्लियर्ड आउट. एंड आई थिंक ये बहुत कॉमन मिसकंसेप्शंस होते हैं. आई नो फॉर अ फैक्ट दैट अ लॉट ऑफ वुमेन जो जो आपने बातें स्टेट की यू नो अबाउट टाइट अंडरगारमेंट्स एंड ऑल ऑफ दैट अ लॉट ऑफ वुमेन डू थिंक दैट. And now we can move towards the question and answer session. If anyone has any medical related concerns when it comes to breast cancer, anything that I've been noticing that they want the doctor, Dr. Marian to answer live for you, you can please post them in the Q&A box that's appearing at the bottom of your Zoom panel. And you can also post them in the chat box if you'd like, so Dr. Marian can answer them for you. Any questions that you want to have answered by Dr. Marian, please feel free to post them. We'll just wait for 2 to 3 minutes for any questions that you guys have. Please feel free to post them in the Q&A or chat box. We can answer them for you. Do we have any questions? Okay. I guess since we are not receiving any questions, whatever Dr. Marian told us in today's session was pretty much clear at your end. And I really hope that all of you benefited from it. Okay, we do have a question. Okay, most people cannot afford the treatment. Is there a way to guide them about cost implications associated with the disease? Hiba, yes, the cancer treatments are quite expensive when you know, look at it. To give you a basic idea, an initial cancer treatment for any cancer, like a basic guideline, if I give you, it starts from 1 million. And you know, I cannot speak on behalf of other organizations, but when we talk about Shaukat Khanum's role in this, the whole reason that Shaukat Khanum came into existence and being was to provide you know, a free of cost cancer treatment to indigent patients who cannot you know, really afford and take on such expensive treatments. So on behalf of Shaukat Khanum, yes, we have financial assistance and, you know, we take on cases and the cases are evaluated on a number of factors. And if it is a legible case, we do, you know, provide free of cost cancer treatment. So speaking about Shaukat Khanum, that is our role in it. And once you walk into our clinics, the initial consultation is completely free. And that's where, you know, our staff also further guides you how you will be proceeding along the treatment and what the cost implications would be. I really hope that, you know, that answers your question. Okay. So for a mammogram, when you get a unilateral done, I think it's around 5,000 to 5,500. And when you get it done bilaterally, it's like around 7,000. It all depends on, you know, which side your doctor tells you to get it done, or if you want to have, if the doctor tells you to have both sides mammographed, it depends on that. If there are any medical related questions, Dr. Marian can answer them for you. If there are any concerns that you have, anything you've been noticing. I guess since we're not, okay. Dr. Marian, we have one question. What are the symptoms of breast cancer after 40 years of age? Alina, there are no specific symptoms after 40. Is there like jo symptoms maine in general discuss kiye hain wo throughout the age, throughout the life same rehte hain. Jaise lump maine bataya most common hota hai. Uske alawa skin dimpling ho sakti hai, skin creasing ho sakti hai. You might have to look out for a prominent vein popping up on your wrist as well. इसके अलावा जो मोस्ट कॉमन आपका टेक्सचर चेंज हो सकता है ब्रेस्ट का जिसके अंदर मैंने स्पेसिफिक आपको टेक्सचर एक्सप्लेन किया कि ऑरेंज पील ऑरेंज स्किन आपने देखी होगी उसके ऊपर पिट्स होते हैं स्कार्स छोटे छोटे से होते हैं और रफ टेक्सचर होता है आपके कि ब्रेस्ट की स्किन का वैसा टेक्सचर हो रहा है तो दैट इज इंडिकेटिव ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. तो स्पेसिफिकली किसी सिस्टम को किसी सिम्टम को एसोसिएट नहीं किया जा सकता दैट हैपेंस स्पेसिफिकली आफ्टर द एज ऑफ 40. तो जितने भी जनरल मैंने आपसे सिम्टम्स डिस्कस किए उनमें से कुछ भी हो सकते हैं. यू हैव टू लुक आउट फॉर एनी ऑफ दीस हैपनिंग इनसाइड ऑफ योर ब्रेस्ट. थैंक यू. ओके थैंक यू डॉक्टर मेरियन.
for you know getting us through all of those signs and symptoms again. I think to put it in a nutshell, what is my main key takeaway from whatever Dr. Merin has told us, I think it all comes down to when you're self-examining yourself every month. Only then and there can you, you know, see ke acha mere body mein pichle month ye change nahi, ye cheez nahi thi, is the time I'm feeling this. So, you know, that is the best way to go about it and see any signs and symptoms that are appearing over the course of time. Okay, Dr. Merin, we have another question with us. Is it a better option to save and preserve our stem cells to deal with this? Is there any medical institution facilitating this stem cell treatment for breast cancer in Pakistan? No, I don't think this is available somewhere in Pakistan, or at least at Chokathanam, I guess. Iske ilawa, to itna advanced, mujhe nahi lagta ki there's someone offering this treatment here in Pakistan. So you will have to look out for it. Okay, but is it a better option to save and preserve our stem cells to deal with breast cancers? That yeah, definitely, definitely. Yeah. Okay, perfect. Okay. Do you have other questions, Alina? Yes, there's just two more. What if someone has dryness around the nipple area? Dryness could be normal. Lekin if you associate with it with the rash, agar aapko lag raha hai ki wahan pe rash or the dryness is increasing, so you'll have to report for it. Okay, perfect. And the last question that we'll be taking for today is, what are chances of breast cancer below 40 years of age? Like I've shown you the age chart, jiske andar aapne dikhaya tha aapko jo kitna gradually increase kar rahe the, to below the age of 40, your chances are less than 2%, I guess. Okay, noted. Thank you so much, Dr. Merin, for answering all of the questions. You're welcome. And also a huge thank you to all the attendees who have engaged with us throughout this session by, you know, posting in their questions. It was a pleasure to organize this session for Haskol Petroleum, and furthermore for, you know, answering all of your queries that were related to breast cancer. In the end, I would just, you know, encourage you all that please spread this information further. And if you on your own self notice any signs and symptoms, if you have any suspicion, please feel free to walk in for a free consultation at any of our walk-in clinics. Our walk-in clinics are present in Karachi, Lahore, and Peshawar, all of the three places, and you can easily walk in. Every year, we are able to take in, you know, 10,000 new cancer cases, but even this is, you know, a very limited number that we can accommodate, considering in Pakistan, if you look at numbers annually, between 1,75,000 to 2,00,000 cases are diagnosed with cancer. So, you know, we have a very limited capacity. This is why we're building the third and largest Chokathanam in Karachi. It's going to be the biggest cancer hospital of Pakistan, and we really hope that we can take on more cancer cases with it. In one final parting thought that I'll leave you with is that, you know, we are so grateful and lucky to be living in times where science, medicine has advanced so much that even if you're diagnosed with breast cancer, it does not necessarily mean that, you know, you will be losing a part of your body or your life. Please remember, the earlier you get your diagnosis done, the shorter and less complex your treatment will be. So please join me in making a promise that you will be spreading this information amongst all of your social circles. And every month you will take out 5 minutes for your own self to do a breast health examination. You can scan the QR code that is appearing on your screens to visit Chokathanam website, and you can get more breast cancer related information and material from there. And or you can just, you know, WhatsApp us your number as well. Dr. Merin, if you could switch on to the next slide as well. Yeah. So you can scan this and get more information. And in the end, thank you so much once again for participating. Please take care of yourselves and stay safe. Thank you.